आया मौसम मक्के की रोटी और सरसों के साग का। पहले मुझे लगता था कि ये डिश सिर्फ पंजाब में खाई जाती है, इट्स अ पंजाबी डिश, बट व्हेन आई गॉट मैरिड टू माय हस्बैंड हु इज अ हिमाचली, देन आई गॉट टू नो कि इट्स अ स्टेपल फूड ब्रेकफास्ट इन मेनी पार्ट्स ऑफ हिमाचल। एंड आपने अगर मेरे विलेज व्लॉग्स देखे होंगे तो आपको पता होगा, नहीं देखे तो कोई बात नहीं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, यू कैन वॉच इट नाउ। मैंने काफ़ी बार ब्रेकफास्ट में दिखाया है कि वी आर हैविंग मक्के की रोटी, जिसे छलिया बोलते हैं, वहाँ पे छलिए की रोटी बोलते हैं, जो कि मुझे बनानी नहीं आती है, तो मेरी मदर इन लॉ बना रही है यहाँ पे। वैसे मक्का और साग दोनों हमारे गांव के खेत में उगाया गया है, सो इट्स ऑल ऑर्गेनिक एंड फ्रेश एंड टेस्ट डिलिशियस। मैं खूब सारा घी डाल के इसको एंजॉय करने वाली हूँ। यम्मी।